सूरज, आपको एक बार फिजिकल एग्जामिनेशन कराना होगा कि जो साउंड आती है सिर्फ आप ही को आती है या बाहर वाले को भी आती है। क्रिपिटस है या क्या है, पॉपिंग साउंड है। कई बार कुछ जॉइंट्स होते हैं जो ज़्यादा मोबाइल हो जाते हैं, ज़्यादा मूवेबल हो जाते हैं फिक्स जॉइंट्स में भी। और आपके अगर स्टर्नम पे, मैन्युबल स्टर्नम पे दबाने से या नहीं दबाने से या सांस लेने से आवाज़ आती है, तो उसकी इवैल्यूएशन ज़रूर होनी चाहिए बाय एन ऑर्थोपेडिक सर्जन। उसके दिखाइए, जांच कराइए, वो एक्सरे एमआरआई जो भी करना चाहें करके देखें। अगर तो उससे कोई रिस्की चीज़ है तो, वरना अननेसेसरी पैसा वेस्ट करके फ़ायदा नहीं है। आप इसके बारे में ज़्यादा सोच रहे हैं, ज़्यादा पॉसिबल है तो इसके बारे में सोचिए मत। अगर वो डॉक्टर कह चुके हैं कि चिंता मत करो, कुछ नहीं होगा, ओके, बिकॉज इट्स मोस्टली अ लूज जॉइंट।